चलो हल्क भाई चलते हैं, चलो चलो। अरे रुको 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 रुको, ये क्या, ये क्या, रुको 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 हल्क भाई, तुमने तो किसी जानवर को धक्का मार दिया है और ये तुम्हारे ट्रैक्टर के नीचे आ गया है। अरे हल्क भाई जल्दी से तुम अपना ट्रैक्टर को पीछे करो, इतना मस्ती में मत चलाओ, जल्दी से पीछे करो अपने ट्रैक्टर को, जल्दी करो हल्क भाई, जल्दी पीछे हो जाओ, जल्दी से हल्क भाई। चलो देखो, अरे ये क्या, ओफो हल्क भाई तुमने तो इसे धक्का मार दिया। अब इस भेड़ को तो हम लोगों को हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा, देखो तो ये सो रहा था, अब इसे तो काफ़ी चोट लग गया होगा। चलो हल्क भाई इसे हम लोग अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं और इसे हॉस्पिटल की तरफ ले चलते हैं, तभी इसका इलाज कराना पड़ेगा हल्क भाई। चलो चलो जल्दी से चलो, हॉस्पिटल चलते हैं हल्क, चलो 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 चलो, जल्दी से ट्रैक्टर गाड़ी लेके भेड़ को जल्दी से चलते हैं। चलो चलो चलो, अरे रुको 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 रुको, ये क्या बच्चों, हमारे रास्ते में तो जेसीबी आ गया, और वो भी ये शेर लेके आ गई, इतना बड़ा जेसीबी, अब कैसे होगा। अरे ये तो शेर लगता है कि कुछ गड़बड़ करने आया है जेसीबी लेके। अब देखते हैं बच्चों ये क्या करेगा, इस जेसीबी को पीछे करते हैं। अरे ये शेर तो लग रहा है कि इस भेड़ को उठा के ले जाएगा इस जेसीबी में भर के। ओफो, अरे देखो बच्चों, ये तो शेर ने भेड़ को अपने जेसीबी में भर लिया है और लगता है कि ले करके भाग जाएगा। अरे बच्चों अब कैसे होगा, देखते हैं। अरे ये क्या, ये तो शेर लेके लग रहा है कि भाग जा रहा है जेसीबी से भेड़ को। चलो चलो चलो, अरे भाग गया भाग गया भाग गया भाग गया भाग गया। अरे हल्क भाई तुम देखते ही रह गए क्या, और शेर ने तो जेसीबी में भर के और भेड़ को लेके भाग गया है। चलो जल्दी से उसे बचाने जाना पड़ेगा, नहीं तो वो भेड़ उसे खा, वो शेर उस भेड़ को खा जाएगा। चलो चलो जल्दी चलो हल्क भाई, चलो चलो चलो। अरे रुको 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 बच्चों, ये क्या, रास्ते में इतना सारा ये मलबा किस चीज़ का पड़ा हुआ है बच्चों। अरे ये क्या बच्चों, ये तो लगता है कि किसी प्लेन का मलबा है, हेलीकॉप्टर का। देखो बच्चों, चलो इसे हम लोग अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में रख लेते हैं बच्चों। और ये क्या बच्चों, ये तो किसी प्लेन का विंग लग रहा है जो साइड में लगा होता है बच्चों। चलो कोई बात नहीं बच्चों, इसे भी हम लोग अपने ट्रॉली में रख लेते हैं। और ये क्या, ये भी एक और है, इसे भी हम लोग अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं बच्चों। चलो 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 हल्क भाई जल्दी से चलो, चलो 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 जल्दी चलो। अरे रुको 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 रुको, ये क्या बच्चों, यहाँ पे तो एक वाइट कलर का प्लेन है, लगता है यही प्लेन क्रैश हुआ होगा, जो वाइट कलर का प्लेन का मलबा हम लोगों ने यहाँ पे रखा हुआ था। ये देखो बच्चों, ये वाला जो है ये तो इसी का लगता है विंग है। देखो बच्चों शायद ये वाला इधर लगता होगा, और ये वाला देखो बच्चों ये जो है वो इधर लगता होगा। चलो बच्चों इसे हम लोग अब सेट करके देखते हैं। ये देखो बच्चों, हम लोगों ने तो इसे सेट कर दिया है, ये प्लेन का देखो बच्चों, अब ये कितना सुंदर दिखने लगा बच्चों, ये इतना सुंदर प्लेन है बच्चों। चलो बच्चों इसे अब साइड कर देते हैं। चलो चलो, अरे वाह बच्चों, देखो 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 कितना सुंदर प्लेन है बच्चों। चलो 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 हल्क भाई जल्दी से चलना होगा हम लोगों को, चलो चलो। अरे रुको रुको रुको, ये क्या बच्चों, यहाँ तो एक हेलीकॉप्टर भी जो है एक्सीडेंट हुआ है बच्चों। चलो इसे सीधा करके देखते हैं बच्चों, ये कैसा हेलीकॉप्टर है बच्चों। अरे बच्चों ये क्या, इसका भी विंग गायब है। अब हमें लगता है कि हमारी गाड़ी में जो विंग पड़ा हुआ है ना, वो शायद इसी का होगा बच्चों। ये देखो बच्चों, ये वाला जो विंग है शायद इसी का है। चलो बच्चों इसे भी अटैच करके देखते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इस विंग को इसमें सेट कर दिया है, बिल्कुल देखो ये ग्रीन कलर का विंग इसी का था बच्चों। ये देखो बच्चों कितना अच्छा घूम रहा है ये। चलो बच्चों इसे साइड कर देते हैं। चलो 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 जल्दी से इसे आगे कर देते हैं बच्चों, चलो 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 जल्दी से किनारे हो जाओ हेलीकॉप्टर भाई। चलो चलो हल्क भाई जल्दी से हमें भेड़ को बचाना होगा, चलो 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 जल्दी चलो। अरे रुको रुको रुको, ये क्या हल्क भाई, देखो तो ये जेसीबी को किसने धक्का मार दिया। हाँ जरा पीछे हो जाओ थोड़ा सा। अरे ये क्या बच्चों, देखो तो इसमें तो आयरन मैन भी फंसा हुआ है जेसीबी के नीचे। ये देखो बच्चों, लगता है कि ये मिनी जेसीबी को जो है ना, उस शेर ने ही धक्का मारते हुए हमारे आयरन मैन को भी गिरा दिया है और जेसीबी को भी टेढ़ा कर दिया है। चलो बच्चों इसे सीधा करके देखते हैं और इसे साइड में करके फिर से हम लोग खोजने चलते हैं बच्चों। ये देखो हमारा आयरन मैन जेसीबी में बैठा हुआ था और लगता है उस शेर ने इसे धक्का मार के और भगा दिया और गिरा दिया। चलो आयरन मैन तुम भी जेसीबी लेके किनारे हो जाओ, चलो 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 जल्दी से किनारे हो जाओ। चलो चलो जल्दी चलो, चलो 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 चलो। अरे रुको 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 रुको, ये क्या बच्चों, जरा देखो तो, लगता है कि उस शेर ने इसे भी धक्का मार दिया और इन सारे गाड़ियों को जो है उल्टा पुल्टा कर दिया है बच्चों। जरा देखो तो, ये क्या बच्चों, देखते हैं।
ये क्या? अरे वाह देखो बच्चों, ये तो 3D कार है बच्चों। इसे भी नहीं छोड़ा है उस शैतान ने। अरे बच्चों, और ये क्या बच्चों देखें। अरे ये क्या बच्चों, ये तो लैम्बोर्गिनी है। अरे बाप रे बाप, ये लैम्बोर्गिनी खिलौना कार कितना जोरदार है बच्चों, कितना सुंदर लग रहा है बच्चों, देखो जरा। और ये कौन सी गाड़ी है बच्चों, चलो इसे भी सीधा करके देखते हैं। उस शैतान ने तो इस देखो तो ये इतना सुंदर सुंदर गाड़ी था और उसने धक्का मार के सभी गाड़ियों को उल्टा पुल्टा कर दिया था बच्चों। देखो तो कितना सुंदर कार है ये, देखो तो 3D कार बच्चों, वाह बच्चों देखो तो, ये देखो कितना सुंदर 3D कार है। और उस शैतान ने इनको पूरा धक्का मार कर टेढ़ा कर दिया। चलो इन्हें साइड कर देते हैं बच्चों, साइड करके हम लोग फिर से खोजने चलते हैं। चलो चलो चलो, क्योंकि नहीं तो फिर वो शेर जो है लगता है कि खा जाएगा हमारे भेड़ भाई को, बचाने चलना होगा। चलो हल्क चलते हैं, चलो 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 चलो। रुको रुको रुको, अरे ये क्या बच्चों, जरा देखो तो, ये क्या, देखिए यहाँ पर तो एक ठो डंपर ट्रक उल्टा हुआ है। ये क्या, इसे भी धक्का मार दिया है क्या उस शैतान ने? देखते हैं बच्चों इसे सीधा करके। अरे वाह, ये क्या बच्चों, अरे ये क्या बच्चों, देखो तो लगता है ये सब डर के इस डंपर ट्रक के नीचे छुपे हुए थे, शेर से डर के ही ये सब यहाँ पे छुपे हुए थे। ये क्या बच्चों, देखो ये देखो, ये तो ऊँट भी डरा हुआ था। चलो इसे हम लोग अपने डंपर गाड़ी में रख लेते हैं। और ये क्या, अरे वाह इतना सुंदर हमारा डॉगी है, ये डॉगी भी डरा हुआ था। चलो बच्चों इसे भी यहाँ पे रख लेते हैं। और ये क्या, ये तो गेंडा भी डर गया था, इसे भी हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं। अरे वाह, ये क्या, हाथी महाराज भी डर के मारे शेर के छुपे हुए थे, इसे भी यहाँ पे रख लेते हैं, हाथी राजा। ये क्या बच्चों, इसे देखो, वाह इतना सुंदर घोड़ा, ये घोड़ा भी रख लेते हैं बच्चों हम लोग अपने इसमें, इसे भी रख लेते हैं। ये क्या, जिराफ, अरे वाह इतना सुंदर जिराफ, इसे भी रख लेते हैं बच्चों। देखो तो हमारा पूरा डंपर ट्रक भर गया बच्चों, देखो इतना सारा जंगली जानवर। और ये क्या, ये तो तेंदुआ भी, अरे बच्चा तेंदुआ है ये तो। चलो इसे भी रख ही लेते हैं, ये भी कुछ नहीं करेगा किसी को। चलो तुम्हें भी हम लोग बचा ही लेते हैं इस बार, तेंदुए। चलो तुम भी यहाँ पे आ जाओ आराम से। और चलो डंपर गाड़ी, जल्दी से किनारे हो जाओ और इन लोगों को बचा के भाग जाओ जल्दी से, नहीं तो शेर आ जाएगा तो इन सबको खा जाएगा। जल्दी से किनारे हो जाओ, चलो चलो चलो, जल्दी से डंपर गाड़ी किनारे हो जाओ। चलो जल्दी से, हल्क बचाने हम लोगों को चलना होगा। चलो चलो चलो, जल्दी चलो। अरे रुको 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 रुको, चलो चलो जल्दी, हल्क भाई जल्दी बचाने चलो भेड़ को, नहीं तो वो शेर खा जाएगा उसे। रुको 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 रुको, ये क्या, उस शैतान ने तो यहाँ पे आतंक मचा के रखा है। ये देखो इतना सारा ट्रैक्टर को धक्का मार दिया है और पता नहीं क्या क्या कर दिया है बच्चों। ये देखो उस शैतान ने इतना आतंक मचा रखा है। देखो तो यहाँ पे हमारे ट्रैक्टर को एक्सीडेंट करके भाग गया है। ये देखो तो हमारा जॉन डियर ट्रैक्टर है, जॉन डियर का अरे आगे का पहिया ही गायब कर दिया है। और ये क्या, ये तो हमारा फार्म ट्रैक्टर है, इस फार्म ट्रैक्टर का भी चक्का गायब कर दिया है उस शैतान ने। और ये क्या, ये तो हमारा जॉन डियर है, इसे भी उस शैतान ने चक्के को का कर दिया, पता नहीं, देखें जरा इधर। अरे ये क्या बच्चों, यहाँ पे देखो सारा ट्रैक्टर का चक्का रखा हुआ है बच्चों। चलो इसे हम लोग अटैच करके देखते हैं कौन वाला किस में का है बच्चों। चलो ये देखो बच्चों, हमने इसे सेट कर दिया है, पर इनकी ट्रॉली कहाँ है बच्चों, उसे भी हम लोगों को खोजना पड़ेगा बच्चों। ये देखो यहाँ पे हमारा ये सेट हो गया है, फार्म ट्रैक्टर, जॉन डियर और ये महिंद्रा ट्रैक्टर। अब हम लोग इसे लेके चलेंगे, लेकिन पहले इसे हम लोगों को इसका ट्रॉली को खोजना पड़ेगा बच्चों। ये देखो बच्चों, एक यहाँ भी बच्चा है अपने साथ में। चलो बच्चों खोजने चलते हैं, चलो चलो चलो, हल्क जल्दी से चलते हैं, चलो चलो। अरे रुको रुको रुको, ये क्या बच्चों, यहाँ पे इतना सारा ट्रॉली उल्टा पड़ा हुआ है, पता नहीं ये किस ट्रैक्टर का होगा बच्चों। अरे बच्चों ये तो लगता है कि हम लोगों ने जो पीछे ट्रैक्टर देखा था ना, उसी का ट्रॉली होगा बच्चों। चलो इसे लेके चलते हैं जल्दी से। ये देखो बच्चों, हम लोगों ने ट्रॉली को लोड कर लिया, अब चलते हैं ट्रैक्टर के पास। चलो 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 हो जल्दी से। ये देखो बच्चों, हम लोग आ गए हैं अपने यहाँ पे ट्रैक्टर के पास, और ये ट्रॉली को एडजस्ट कर देते हैं सारे ट्रैक्टरों में। ये देखो बच्चों, हम लोगों ने ट्रैक्टर की ट्रॉली को पूरा सेट कर दिया है। अब हम लोग चलते हैं फिर से भेड़ को बचाने। चलो हल्क चलते हैं, चलो हल्क जल्दी से चलते हैं बचाने, नहीं तो भेड़ को खा जाएगा वो शेर। चलो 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 जल्दी से चलो। अरे रुको रुको रुको, ये क्या, ये एक तो ट्रॉली यहाँ पे पड़ा हुआ है बच्चों, देखते हैं क्या है ये इस ट्रॉली के नीचे बच्चों। अरे वाह बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो एक गन है जो हम लोगों को शेर से
मुकाबला करने में काम आएगा बच्चों। चलो इसे हम लोग अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। हल्क फिर इस बंदूक से उसे गोली मार देगा। चलो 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 हल्क चलते हैं, चलो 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 जल्दी से चलते हैं हल्क, और उसे शैतान को आज गोली मारते हैं। रुको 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 रुको, अरे ये क्या बच्चों, ये देखो, ये क्या बच्चों, देखो यहाँ पे इस शेर ने तो इस भेड़ को दबा के रखा हुआ है अपने नीचे, और बोल रहा है कि आज मैं इसे खा ही जाऊंगा। पर हमारा हल्क भाई भी किसी से कम नहीं है। चलो हल्क भाई, ये देखो, ये गन उठाओ और इसे भेड़ को गोली मार देते हैं। चलो हल्क, जल्दी से इसे गोली मारो और उसके बाद हम लोग चलते हैं। ये भुशुम, चलो भेड़ को अब हम लोग बचा के लिए हैं। अब इसे हम लोग लेकर के अपने गाड़ी में चलते हैं जल्दी से। चलो चलो हॉस्पिटल इसे हम लोगों को लेके जाना होगा, इसे बहुत चोट लग गया है बच्चों। चलो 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 जल्दी से इस गन को भी रख लेते हैं। चलो हल्क, जल्दी से चलते हैं इसे लेकर के। चलो चलो चलो, ठीक है बच्चों, धन्यवाद।